सो हेलो गाइज, मैं फूड ब्लॉगर आ चुका हूँ सिर्फ बिहार पे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो यहाँ पे एक छोटा बच्चा बहुत ही इंटरेस्टिंग और टेस्टी क्रैकर देख रहा है। चलो इन्हें खाते हैं हम लोग और इनसे बात करते हैं। तो भैया, ये इतने टेस्टी क्रैकर्स हैं, क्या आप इन्हें खाते हो? यस। तो गाइज देखा, ये भी अपने खाते रहते हैं और हम भी जरा टेस्ट करेंगे कैसा टेस्ट है। ओ गाइस, टेस्ट इनका काफी अच्छा है। थोड़ा नमक का भी टेस्ट आ रहा है। नमक का क्या, सारे मसाले हैं तो टेस्ट तो आ रहा है। एक और टेस्ट करते हैं। ओ भैया, ये लैट्रिन में गिर गया तो उसमें से उठा के मैं तब तो खिला रहा हूँ। अब यार तू पहले बताता ना, पता नहीं मैंने क्या खा लिया वीडियो के चक्कर में।